आज मैंने बनाई हेल्दी कैंडी घर पर। हमने सबसे पहले गुड़ को मेल्ट कर लिया। अब हम इसके अंदर डालेंगे नमक, अजवाइन, सौंठ जिसको हम सूखी अदरक भी बोलते हैं, ये है जीरा और ये है हल्दी। अब हम इसको इसके अंदर डाल देंगे। इसको 5-7 मिनट तक गैस चलाएं और ये बहुत अच्छी मतलब एक खांसी की रेमेडी है ये ओल्ड कॉफ़ी। ये अच्छी रेमेडी तैयार हो जाएगी। आप चाहो इसको ठंडा होने पे ऐसे भी खा सकते हो और इसकी बारीक बारीक गोलियां भी बना सकते हो। मम्मी अब बना रहे हैं इसकी बॉल्स, आप देख सकते हो गाइस। थैंक यू गाइस, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल।